ऐसे जानवर जो अपनी वजह से ही मारे जाते हैं। नंबर 1 आर्गली। इनके पास बहुत ही खूबसूरत और मजबूत सींग होते हैं, लेकिन इनके सींग ही इनकी जान ले लेते हैं। वक्त गुजरने के साथ साथ इनके सींग बढ़कर इनकी गर्दन में घुसते रहते हैं और इतना दर्द बर्दाश्त करने के बाद इनकी मौत हो जाती है। नंबर 2 टर्टल। इनका ये मजबूत शेल जो इनकी हिफाजत करता है, लेकिन यही शेल इनकी मौत की वजह भी बनता है। ये एक बार उल्टे हो जाएं तो फिर ये चाहे जितनी भी कोशिश क्यों ना कर लें, ये खुद को सीधा नहीं कर पाते और ऐसे ही भूख और प्यास से इनकी मौत हो जाती है। वो अलग बात है कि कोई टर्टल या इंसान आके इनको सीधा कर दे तो ये बच जाते हैं।